क्यूट बच्चों, आज हम सीखेंगे 25 बर्ड्स के नाम इंग्लिश और हिंदी में। तो चलो सीखते हैं। क्यूट बच्चों, ये देखो, ये है पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। मोर जंगल के सबसे सुंदर पक्षी माना जाता है। वह हमेशा अपनी सुंदरता पर गर्व करता है। अब ये देखो क्यूट बच्चों, ये है पैरेट। पैरेट को हिंदी में तोता कहते हैं और तोता हरे रंग का होता है। क्यूट बच्चों, अब ये देखो, ये है स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। ये एक छोटा फुर्तीला पक्षी है। ये देखो क्यूट बच्चों, ये है पिगन। पिगन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। ये हमेशा झुंड में रहना पसंद करते हैं और इंसानों के आसपास रहने की आदी होते हैं। अब ये देखो क्यूट बच्चों, ये है क्रो। क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। ये पूरी तरह से काले रंग के होते हैं और इनके चोंच काफी मजबूत होती है। अब ये देखो क्यूट बच्चों, ये है ईगल। ईगल को हिंदी में ईगल कहते हैं। इसे पक्षियों का राजा माना जाता है क्योंकि ये बहुत ताकतवर होता है और बड़ी तेज से शिकार करता है। अब ये देखो क्यूट बच्चों, ये है आउल। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। इनकी रात में देखने की शक्ति बहुत जबरदस्त होती है। साथ ही इनके सुनने की क्षमता इतनी सटीक होती है कि अंधेरे में चूहों के आहट से पकड़ सकते हैं। अब ये देखो क्यूट बच्चों, ये है डक। डक को हिंदी में बतख कहते हैं। बतख अपनी एक आंख खोलकर भी सो सकती है ताकि शिकारियों से सावधान रह सके। क्यूट बच्चों, अब ये देखो, ये है स्वैन। स्वैन को हिंदी में स्वैन कहते हैं। ये सफ़ेद रंग के होते हैं। इनकी गर्दन लंबी और सुंदर होती है जो इन्हें पानी में तैरते समय अलग पहचान देती है। अब ये देखो क्यूट बच्चों, ये है हैन। हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। मुर्गियाँ बहुत ज़्यादा ऊंचाई तक नहीं उड़ सकती है। वो बस थोड़ी दूर तक उड़ सकती है। क्यूट बच्चों, अब ये देखो, ये है टर्की। टर्की को हिंदी में टर्की कहते हैं। टर्की अपनी पूंछ को एक पंखे की तरह फैला सकती है जो देखने में बहुत आकर्षक लगता है। क्यूट बच्चों, अब ये देखो, ये है किंगफिशर। इसे हिंदी में किंगफिशर कहते हैं। किंगफिशर अपने चमकीले नीले और नारंगी रंगों के पंखों के लिए जाना जाता है। ये देखो क्यूट बच्चों, ये है वुडपेकर। इसे हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। इसकी चोंच बहुत शक्तिशाली और नुकीली होती है जिसे एक हथौड़े की तरह इस्तेमाल करके पेड़ की छाल में छेद कर सकता है।